Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. तो ये रहा दोस्तों हमारा इलेक्ट्रिक पोल, और ये रहा मीटर, और ये रही एमसीबी, और ये रहा हमारा वोल्टेज प्रोटेक्शन, ये रही आरसीसीबी, और ये रहा हमारा होम। तो दोस्तों ये रहा हमारा फेस इलेक्ट्रिक पोल से मीटर के लिए, और ये रहा हमारा न्यूट्रल इलेक्ट्रिक पोल से मीटर के लिए, और इलेक्ट्रिक मीटर से एमसीबी के लिए फेस, इलेक्ट्रिक मीटर से एमसीबी के लिए न्यूट्रल, और ये रही हमारी एमसीबी से फेस वोल्टेज प्रोटेक्शन के लिए, और ये रही न्यूट्रल और वोल्टेज प्रोटेक्शन से फेस आरसीसीबी के लिए, ये रही न्यूट्रल आरसीसीबी के लिए, और आरसीसीबी से लोड जो है घर के लिए जाएगा फेस, और ये रहा हमारा न्यूट्रल, और ये रही हमारी अर्थिंग। तो दोस्तों हर घर के लिए अर्थिंग लगाना ना भूलिए, अर्थिंग बहुत ज़रूरी है सेफ्टी पर्पस के लिए। तो दोस्तों कोई भी डाउट्स हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, और लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलिए फिर से अगली वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए खुदा हाफिज़। Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.